सब्जी चावल खा रहा होता है एकदम कुत्ते की तरह। फिर सारी प्लेट साफ कर देता है, चाटने लगता है। फिर गोलू बाटली चाटने के लिए बाटली में मूड अंदर डाल लेता है तो बटली मूड में फंस जाती है। तब इसका पापा भाग के जाता है और बाटली को निकालने में पूरी ताकत लगा देता है और बटली नहीं निकलती है तो उसका पापा घर में जाकर एक हथौड़ा उठा लाता है और हथौड़ा मारने ही वाला होता है। तो पीछे की कहानी सोचता है तो पहले गोलू मर जाता है, फिर गोलू को लेकर जाने लगते हैं। इसीलिए गोलू के हथौड़ा नहीं मारता है और हथौड़ा को बैग देता है, मोबाइल से कॉल करने लगता है और एक आदमी ठेलियां से आता है और साथ में लकड़ी काटने वाली मशीन लाता है और पिछली कहानी सोचता है। लाइक एंड सब्सक्राइब।